Good morning students, welcome to the chemistry class. In the previous video, we have learned about the characteristics of the chemical reactions. Now that characteristics of chemical reactions will help us to identify the occurrence of the chemical reaction. Now come to the topic, that is to identify occurrence of a chemical reaction. Occurrence of a chemical reaction can be identified by observing one or more of the following changes. Means we can identify the occurrence of chemical reaction by observing the changes. ठीक है, means कि जब कोई chemical reaction हो रही है या नहीं हो रही, हम उसका पता लगा सकते हैं from the following observations. So first observation is formation of precipitate. When there is a formation of precipitate in a reaction, then we said that the chemical reaction occurs. Second is evolution of colored gas. When colored gas is coming out of the reaction, we say that chemical reaction occurs. Third is the evolution of gas with a peculiar smell. Peculiar smell means with some special type of smell, like pungent smell. Next, evolution of gas with effervescence means when bubbles are coming out or with the sound. For example, when CO2 is coming out of from any reaction, it produces effervescences. Next is absorption of heat or evolution of heat. Means कि जब heat release होती है या फिर heat absorb होती है. Okay, so this is all about the identify occurrence of a chemical reaction. Next is checkpoint 1. You should do it by yourself. Now come to the next topic, that is the chemical equation. Now what is chemical equation? We know that when two substances react, we get a new product, new substance. कि जब दो substances react करती हैं, ठीक है, तो हमें एक new product मिलता है. अब वो दो कौन सी substances react कर रही हैं और कौन सा हमें new substance मिल रहा है, उसको हम reactant और product की form में लिखते हैं, ठीक है, तो वो क्या होती है, हमारी chemical reaction. तो chemical reaction में कौन से हम रिएक्टेंट्स ले रहे हैं और कौन सा प्रोडक्ट बन रहा है, उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं विद द हेल्प ऑफ केमिकल इक्वेशन. राइट, सो लुक एट द पिक्चर गिवन अलोंगसाइड. सो दिस इज़ द बर्निंग ऑफ मैग्नीशियम रिबन. वी हैड डन इट इन द प्रीवियस वीडियोस. सो इन द पिक्चर द मैग्नीशियम रिबन बर्न्स इन एयर. ठीक है, जो मैग्नीशियम रिबन है वो इन द प्रेजेंस ऑफ एयर मीन्स कि ऑक्सीजन में बर्न हो रहा है. वी से दैट अ केमिकल रिएक्शन हैज़ अकर्ड एज मैग्नीशियम रिबन बर्न्स इन ऑक्सीजन टू प्रोड्यूस न्यू सब्सटेंस कॉल्ड मैग्नीशियम ऑक्साइड. तो अब हम कह सकते हैं कि मैग्नीशियम रिबन जब ऑक्सीजन के प्रेजेंस में बर्न कर रहा है तो ये एक न्यू सब्सटेंस बना रहा है मैग्नीशियम ऑक्साइड, और ये क्या है, एक केमिकल रिएक्शन, क्योंकि इसमें वाइट कलर की जो लाइट है वो बाहर हमें दिखाई दे रही है. अ केमिकल रिएक्शन कैन बी रिप्रेजेंटेड इन अ फॉर्म ऑफ केमिकल इक्वेशन, और उस केमिकल रिएक्शन को हम रिप्रेजेंट करते हैं केमिकल इक्वेशन की फॉर्म में. सो व्हाट इज़ द इक्वेशन ऑफ केमिकल रिएक्शन अकरिंग इन द अबव एग्जांपल. तो हमने देखना है कि जो इस रिएक्शन में कौन सी इक्वेशन जो है वो हो रही है. ठीक है, लेट अस लर्न टू राइट द वर्ड इक्वेशन फॉर दिस रिएक्शन. सो फॉर दिस मैग्नीशियम रिबन बर्न्स इन द एयर, कि जो मैग्नीशियम रिबन है वो बर्न कर रहा है एयर में. एयर मीन्स ऑक्सीजन, द ऑक्सीजन इज प्रेजेंट इन द एयर टू प्रोड्यूस मैग्नीशियम ऑक्साइड. एंड वी नो दैट कि जो चीज़ें रिएक्ट करती हैं उसको हम कहाँ पे लिखते हैं, ऑन द लेफ्ट हैंड साइड. राइट, सो मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन गिव राइज टू मैग्नीशियम ऑक्साइड. सो ये क्या है, हमारे रिएक्टेंट्स, एंड दिस इज अवर प्रोडक्ट. So magnesium and oxygen are reactant. So the substances that take part in the chemical reaction are called reactant. वो substances जो reaction में involve होती हैं उसको हम क्या बोलते हैं, reactant बोलते हैं. और जो हमें result मिलता है that is called the product. Magnesium oxide is a product. The substance that are produced as a result of chemical reaction are called products. Also, scientists do not use the word equation but usually write the symbol and formula of the elements and compounds involved in the following reactions.
मेनली क्या होता है, जो साइंटिस्ट होते हैं, ठीक है, या डॉक्टर्स, सॉरी, साइंटिस्ट जो होते हैं वो वर्ड इक्वेशन का यूज़ नहीं करते. इंस्टेड ऑफ दैट दे आर यूजिंग सिंबल्स एंड फॉर्मूलेज ऑफ द एलिमेंट एंड कंपाउंड्स टू रिप्रेजेंट द केमिकल रिएक्शन. फॉर एग्जाम्पल, द अबव वर्ड इक्वेशन कैन बी रिटन एज Mg plus O2 give rise to MgO. Mg, you know that what is Mg? Mg is the symbol that is used for the magnesium. O2 means oxygen and magnesium oxide, MgO, right? So this is called the equation in the form of the symbols or the formulas. सो दस अ केमिकल इक्वेशन इज़ अ सिम्बॉलिक रिप्रेजेंटेशन ऑफ अ केमिकल रिएक्शन. तो फिर केमिकल इक्वेशन क्या हो गई, ये सिम्बॉलिक रिप्रेजेंटेशन है किसकी, केमिकल रिएक्शन की. इट इज़ द शॉर्टेस्ट वे टू रिप्रेजेंट अ केमिकल रिएक्शन यूजिंग सिंबल एंड फॉर्मूले ऑफ द एलिमेंट और कंपाउंड इन्वॉल्व इन द केमिकल रिएक्शन. सो ये क्या है, हमारा एक शॉर्टेस्ट वे है. मीन्स कि हम वेन वी सी द इक्वेजन, ठीक है, वी कम टू नो दैट कि वॉट आर द रिएक्टेंट्स एंड वट इज़ द प्रोडक्ट फॉर्म इन द केमिकल रिएक्शन. सो इन दिस वे इट इज़ द शॉर्टेस्ट फॉर्म ऑफ अ केमिकल रिएक्शन. सो फॉर राइटिंग केमिकल इक्वेशन वी हैव टू फॉलो सम रूल्स. द रिएक्टेंट्स आर रिटन ऑन द लेफ्ट हैंड साइड ऑफ द केमिकल इक्वेशन. वी नो दैट रिएक्टेंट हमेशा हमने कहाँ पर लिखने हैं, ऑन द लेफ्ट हैंड साइड ऑफ द केमिकल इक्वेशन विद द प्लस साइन बिटवीन द सिंबल एंड फॉर्मूला ऑफ द रिएक्टेंट. जितने भी हम रिएक्टेंट ले रहे हैं उनके बीच में हमने कौन सा साइन डालना है, प्लस का. प्लस मीन्स कि ये सारे जो रिएक्टेंट हैं वो मीन्स प्लस हो रहे हैं या हम यूज़ कर रहे हैं सारे के सारे. द प्रोडक्ट्स आर रिटन ऑन द राइट हैंड साइड ऑफ द केमिकल इक्वेशन विद अ प्लस साइन बिटवीन द सिंबल्स एंड फॉर्मूले ऑफ द प्रोडक्ट. तो जब हम प्रोडक्ट, जो प्रोडक्ट बनता है उसको हम हमेशा कहाँ पे लिखते हैं, ऑन द राइट हैंड साइड. एन एरो इज इंसर्टेड बिटवीन द रिएक्टेंट एंड द प्रोडक्ट, ठीक है. और रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के बीच में हम क्या लगाते हैं, एरो लगाते हैं. सो एरो का मीन्स क्या होता है कि ये दो जो थिंग्स हैं, दैट इज़ ए बी प्लस सी डी, दैट आर कॉल्ड द रिएक्टेंट्स, ठीक है. ये रिएक्ट हो रहे हैं और रिएक्शन में जो प्रोसेस हो रही है, ठीक है, जो प्रोसेस के बाद जो चीज़ हमें मिल रही है, दैट इज़ कॉल्ड द प्रोडक्ट. सो दिस इज़ फॉर द प्रोसेसिंग ऑफ द रिएक्टेंट्स.